टॉमी भौंकता तो बिल्लू फुफकारती। एक दिन जोरदार बारिश हुई और बिल्लू एक पेड़ के नीचे भीग रही थी। तभी टॉमी ने उसे देखा और अपने मालिक के छाते के नीचे जगह दी। बिल्लू पहले तो हिचकिचाई, लेकिन फिर चुपचाप टॉमी के पास बैठ गई। उस दिन के बाद से सब बदल गया। अब बिल्लू रोज टॉमी के घर आती और दोनों साथ बैठकर दूध और बिस्किट खाते। टॉमी बिल्लू की पूंछ से खेलता और बिल्लू उसकी पीठ पर सो जाती। धीरे धीरे उनका प्यार पूरे गांव में मशहूर हो गया। लोग अब कहते, जहां प्यार होता है वहां नफरत की कोई जगह नहीं।